वसल्लम अलैका या हबीबल्लाह। पढ़िए सल्लल्लाहु अलैका या सलाम कर दे। तेरे दर दे जेड़े मुरीद बन गए, तेरे दर दे टुकड़े सोना खान वाले, कोई बाहू ते कोई बायजीद बन गए। इस गल में कोई शक नहीं, क्या को सुभान अल्लाह। तेरे दर दे टुकड़े खान वाले, कोई बाहू ते कोई बायजीद बन गए। जिन्ना तेरे हुसैन नाल पैर पाया, शिमर यजीद बन गए। जिना हुसैन से नाने नल प्यार पाया, कोई दाता बन गए कोई फरीद बन गए, कोई दाता बन गए कोई फरीद बन गए। गल हशर दिहाड़ी दी करन लगा, इनो समझ लो को तुसी अज लेना करनी साड़ी वकालत है नबी सोने। जदों बयान हशर ने जज लेना, मिलनी थोई हजूर मिलना से नस्र भज लेना, पर उस तो लेना की, उस तो लेना की किसे हिसाब यारो। जिन्हों सोने दी कमली ने गज लेना, जिन्हों सोने दी कमली ने गज लेना, तो कबर विच फल जाना। ए खासां दा प्यारा, ए कबर विच ने केड़ा हो जाना है, ए कबर विच फल जाना। ए खासां दा को सुभान अल्लाह। मैला भी नहीं होना मोहम्मद दे गुलाम दा, और ओने बचना जिन्हों मिलनी मेरे लजपाल दी निस्बत। असी सारे निस्बत वाले बैठे हैं, बचना